Hello friends, I am Dr. Pratima Kushwaha. वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको आजकल जो सर्दी खांसी हो रही है उसके बारे में बताने जा रही हूँ। जो भी आजकल सर्दी खांसी हो रही है वो अचानक ठंड लगने के कारण हो रही है। इसमें पेशेंट को खांसी आती है कभी भी अचानक, रात में या दिन में। तो यहाँ पर बेलाडोना और एकोनेट अच्छा वर्क करती है इस तरह की खांसी में। और अगर खांसते खांसते उल्टी महसूस हो रही है या उल्टी हो रही है तो वहाँ पर ब्रायोनिया एल्बा यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आप इसमें जस्टिसिया मदर टिंचर और एस्पिडोस्पर्मा मदर टिंचर यूज़ कर सकते हैं, किंतु आप किसी होम्योपैथिक फिजिशियन से कंसल्ट करके उसके ऑब्जर्वेशन में ही ये मेडिसिन लें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।